अगर आप भी सस्ता मोबाइल रिपेयर करवाते हैं तो ये वीडियो ध्यान से देखना। ये फोन बार बार हैंग हो रहा है। नरेश, मोबाइल वाले को दिखा दे। जल्दी ठीक कर देगा। नहीं जानता था वो जिस आदमी के पास जा रहा है वो चोर है। हाँ भैया। दे दो फोन का। वाह, एकदम नया फोन है। इसके पार्ट्स बेचकर मजा आ जाएगा। भैया ठीक हो जाएगा ना? गया, आईसी गया, मदरबोर्ड भी खराब है। इतना सब कैसे खराब हो गया? तुम नहीं समझोगे, हम प्रोफेशनल हैं। छोटी सी दिक्कत को बड़ा बनाकर वो लोगों को डराता था। 5,000 लगेंगे, लेकिन तुम्हारे लिए 35,500 ठीक है। लेकिन रोहित नहीं जानता था। उसका फोन अब पहले जैसा नहीं होगा। अगर आप भी ऐसे फ्रॉड से बचना चाहते हो तो अभी फॉलो कर लो। क्योंकि पार्ट 2 में सच सामने आएगा।